पटेल ऑटो इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। देखो हमारे पास है महिंद्रा ईवी की E20 ईवी गाड़ी है। ये देखो हमारे यहाँ पे इग्निशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये देखो सब 0 चार्जिंग भी 0 है और हमारा वो भी 0 है। सब मीटर पे बंद हो जाए। देखो यहाँ पे सेफ मोड लिख के भी आएगा। यहाँ पे देखो थोड़ी देर हमारा टैब भी ऑन हो रहा है, ब्लोअर भी चलेगा। ये देखो ब्लोअर भी चलता है, बंद कर देते हैं। इसमें सेफ मोड लिख के आता है, ऑटोमेटिक कभी कभी। और गाड़ी लेने यहाँ पड़ेगा खाली। ये हमारा देखो ये ब्लैंक हो रहा है, जा रहा है कभी कभी और कभी कभी आ रहा है। देखो गायन भी बज रहा है। तो हमने पहले ये इग्निशन का रिले बिले सब कुछ चेक किया है अभी। ये देखो हमारा फ्यूज बॉक्स है आगे वाला। ये देखो पूरा यहाँ पे ये मोटर है इलेक्ट्रिक। देखो इसको निकालना पड़ेगा। ये हमारा फ्यूज बॉक्स का भी लोकेशन है। देखो ये हमारा फ्यूज बॉक्स निकाल लिया। ये हमारा इग्निशन का रिले है 1 और 2 और ये हमारा चाबी का है, वो भी सब कुछ है। ये देखो वाइपर की रिले, ये हमारा इग्निशन 1 इग्निशन 2 ये हमारा रिले है। और ये हमारा सारे फ्यूज़ का डायग्राम दिया है यहाँ पे। और यहाँ पे भी है पूरा हमारा ये रिले भी ओके, ये भी रिले ओके हमारा। और ये दोनों रिले ओके है, वाइपर का है और ये की का है, वो हमारा एकदम सही एकदम परफेक्ट है। देखो फ्यूज़ हमने चेक कर लिया आगे का, एकदम फ्यूज़ सही है। हम पीछे जाकर दिखाते हैं। उसका वायरिंग सब कुछ खोल दिया था। ये देखो हमने नीचे का सब कुछ खोल दिया था। देखो फिर से चाबी बंद करके चालू करता हूँ। ये देखो कुछ आ ही नहीं रहा। अब बैटरी जैसे डेट हो गई है, तो यही देखो ऐसा आके जा रहा है। चाबी के साथ कर रहे तब भी नहीं आ रहा है। देखो ब्लैंक हो रहा है। इसको रख देते पीछे और जाते हैं पीछे। उसका चार्जर वार्जर सब कुछ यहाँ पे है। देखो यहाँ पे एक फ्यूज़ का ये ECC इग्निशन स्विच EPS का फ्यूज़ है। और हमारा लाइट इग्निशन वाला लाइट है उसका। ये हमारी बैटरी लगी है, ये हमारी बैटरी लगी है DC। ये फास्ट चार्जर का है इस तरफ और इस तरफ लो चार्जिंग का है, मतलब घर का जो होम वाला चार्जिंग वो यहाँ पे है। और पेट्रोल पंप वाला है वो जो डायरेक्ट चार्ज होगा वहाँ पे, ये उसका मॉड्यूल है। और ये हमारे 12 वोल्ट की एक बैटरी है। और यहाँ पे देखो हमारा फ्यूज़ है, ये हमने चेक किया, उसमें हमको प्रॉब्लम मिल रहा है। ढूंढने के बाद बहुत परेशानी के बाद प्रॉब्लम मिला है हमको। ये देखो हमारा फ्यूज़ सब अभी ओके दिख रहे हैं। एक चेक करने के बाद उसको देखा तो ये हमारा पूरा प्रॉब्लम मिला है। देखो मैं दिखाता हूँ तुमको, एक बार फ्यूज़ निकालता हूँ, कौन से फ्यूज़ में तकलीफ थी वो दिखाता हूँ मैं तुमको। ये हमारी इलेक्ट्रिक गाड़ी की है। ये देखो इसमें थोड़ी सेफ्टी रखनी पड़ती है, थोड़ी जानकारी के लिए। ये हमारा डिस्मिस भी रख देते हैं। ये हमारा फ्यूज़ है। ये देखो हमारा फ्यूज़ उड़ गया था, तो हम उसको आगे लेके जाके दूसरा डालते हैं, फिर देखते हैं। उसका चाबी बंद कर देते हैं और बैटरी वायर भी निकालना पड़ेगा। और निकाल करने के बाद मैं डालता हूँ। हमारे पास 3 वोल्ट का है हमारे पास फ्यूज़, वो डाल देते हैं। ये हमारा फ्यूज़ बॉक्स है, उसके अंदर है। ये देखो ये हमारा फ्यूज़ है और दोनों को दिखाता हूँ। ये हमारा देखो अच्छा वाला फ्यूज़ है, दिख रहा होगा। ये देखो ये हमारा अच्छा वाला फ्यूज़ है, ये देखो। और ये हमारा दूसरा कलर वाला फ्यूज़ है। देखो ये हमारा दोनों फ्यूज़ है। तो इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। अच्छा वाला फ्यूज़ डालते हैं पहले हम इग्निशन को ऑफ कर देंगे, उसको। ये फ्यूज़ हम उसको डालते हैं। ये हमारा सिस्टम पूरा है। देखो
ये पूरा सिस्टम। तो उसको यहाँ पे डाला है, हमने फ्यूज डाल दिया है। अब दिखाता हूँ आगे जाके। ये देखो आ गया हमारा 42 तक का चार्जिंग है। 59 किलोमीटर रन करेगा अभी, और पावर स्टीयरिंग भी एकदम स्मूथ हो गया है, और गाड़ी न्यूट्रल पे है। अब गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये हमारा यहाँ पे लाइट भी नहीं आ रहा था, ये हमारा चाबी है। यहाँ पे ग्रीन लाइट होना चाहिए। हमारा गाड़ी चालू हो गई है, देखो। अब उसको थोड़ा आगे पीछे करते, रिवर्स लेते पहले फर्स्ट आगे लग जाए, ब्रेक उतार दे। देखो आगे गई है, रिवर्स। ये देखो रिवर्स में लग गई, ये देखो ये रिवर्स भी जा रही है, और आगे ओके, और न्यूट्रल कर दिया, ये बंद कर दिया। ये हम पूरा यहाँ पे उसका स्कैनिंग का एडेप्टर आता है। ये देखो ये हमारा स्कैनिंग का एडेप्टर आता है, यहाँ से हम स्कैन कर सकते हैं। तो इसके नीचे छुपा रहता है, इसके पीछे। ये हमने पूरा सिस्टम खोला था। ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है इलेक्ट्रिक गाड़ी का। और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक यू, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।